तो हाय फ्रेंड, आपण मैंने केमती अच्छा भल थे। तो आपण मान को स्वागत आज गोटे नुआ ब्लॉग वीडियो रे कि आज लवलीन कोबी बीम भजा जाऊँगी। तो आम देखा चलतु कोबी बीम भजा कौ प्रकार होमर। लवलीन आज बहुत खुशी अच्छी ठेकुआ मान सागर खेलुची। चलतु ब्लॉग वीडियो स्टार्ट करवा। लवलीन आज कौन होची? पत्र कोबी बीम।